and face shield. Sanitizing your hands regularly and staying in your allocated seat throughout the flight. Our cabin crew is always here for your safety. Thank you. कृपया अपनी सीट पॉकेट में रखे सुरक्षा अनुदेश पत्र को निकालें और हमारी तरफ ध्यान दें। कुर्सी की पेटी इस तरह बांधी जाती है। कसने के लिए इस तरह फीते को खींचें और पेटी खोलने के लिए फ्लैप को उठाएं। उड़ान के दौरान कुर्सी की पेटी बांधे रखें। कैबिन में हवा का दबाव कम होने पर ऑक्सीजन मास्क आपकी कुर्सी के ऊपर लगे पैनल से अपने आप नीचे आ जाएंगे। आप अपनी कुर्सी पर बैठे और ऑक्सीजन स्टॉप एंड स्टोर अवे फॉर द फ्लाइट। इलेक्ट्रॉनिक एंटरटेनमेंट डिवाइसेस और वॉइस रिकॉर्डर्स में बी यूज्ड पोस्ट टेक ऑफ। थैंक यू। कृपया ध्यान दीजिए, अपना मास्क नाक और मुंह ढककर पहने रखें। मास्क न पहने रखना नियमित दिशा निर्देशन के अनुसार एक दंडनीय अपराध है और सख्त कार्रवाई के अधीन है। कोविड संक्रमण के प्रसार को नियंत्रित करने में आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। Request your attention, please wear your mask covering the nose and mouth. Refusal to properly wear mask is a punishable offense as per the regulatory guidelines and subject to strict action. Thank you for your cooperation to control the spread of COVID infection. Have your attention, please. This is a reminder that government regulations prohibit the use of mobile phones once the aircraft doors are closed, as they jeopardize the safety of everyone on board by interfering with our aircraft's communication systems. All mobile phones must be switched off or in the flight mode at this time. Thank you for your understanding and cooperation. कृपया ध्यान दीजिए, हम अपने यात्रियों को याद दिलाना चाहेंगे कि सरकारी नियमों के अनुसार विमान में मोबाइल फोन्स का प्रयोग करना वर्जित है, क्योंकि ये विमान के संचार साधन और यात्रियों की सुरक्षा में बाधा डाल सकते हैं। धन्यवाद।